दोस्तों, ये मेरे तोते का पेयर है, जिनको मैंने सर्दी से बचाने के लिए इनके पिंजरे की अब देखिए मैंने इनको जो है कपड़े से ढक दिया है ताकि इन्हें हवा कम लगे। सामने से जो है रात के वक्त इसको ढक देते हैं। आप भी अपने पेट्स को सर्दी से बचाएं, सर्दी बहुत ज़्यादा है।